चैनल AIO ब्लॉग्स। तो आज मैं यही सोच रहा था कि किस पे ब्लॉग बनाऊँ, किस पे ब्लॉग बनाऊँ। तो सडनली मुझे मेरे एक दोस्त का कॉल आया, तो उसे चांदनी चौक में कुछ ब्लॉग मशीन चाहिए। तो मैं सोचा क्यों ना मैं इसी पे एक ब्लॉग बना दूँ। तो फिर चलते हैं आज। तो मैं घर से निकल चुका हूँ, मैं यहाँ से जा रहा हूँ रिक्शा स्टैंड, वहाँ से रिक्शा लूँगा, उसके बाद जाऊँगा सीधा बिहार मेट्रो। तो मुझे रिक्शा मिल रही है, तो मैं यहाँ से सीधा जा रहा हूँ सीधा बिहार मेट्रो स्टेशन, वहाँ से फिर जाऊँगा चांदनी चौक। अगर आप इंडिया में ब्लॉग बना रहे हैं तो आपको कुछ थोड़ा ऑकवर्ड लग सकता है, क्योंकि यहाँ के लोग आपको ऐसे देखते हैं जैसे कि पता नहीं आप क्या कर रहे हो। तो फिर चलते हैं। तो मैं पहुंच चुका हूँ सही टाइम मेट्रो स्टेशन, और बस मेट्रो का वेट कर रहा हूँ। मेट्रो आए तो मैं भी जाऊँ चांदनी चौक। तो मेट्रो आ गई है, तो मैं मेट्रो में जाऊँ चांदनी चौक में, आपको सीधा चांदनी चौक मिलता हूँ। तब तक आप रास्ते का सीन एंजॉय करो। तो मैं मेट्रो स्टेशन से बाहर निकल गया, बट मैं गलती से दूसरे गेट से निकल गया। तो मैं चांदनी चौक से थोड़ा 5 मिनट की वॉकिंग डिस्टेंस पे ही थोड़ा दूर हो गया हूँ। तो फिर चलते हैं। तो मैं पहुँच चुका हूँ चांदनी चौक। मुझे यहाँ से लेना है एक फॉग मशीन, और वो अपने दोस्त को देनी है वसंत कुंज में। यार आज बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है यहाँ पे, बहुत ज़्यादा गर्मी। तो फिर चलते हैं, देखते हैं कहाँ मिलता है फॉग मशीन। चलो तो हाय गाइस, मुझे फॉग मशीन मिल गया और मैं जा रहा हूँ वसंत कुंज। मैंने ओला बुक किया है, पता नहीं कब तक आएगी, देख रहा हूँ कब तक आए यार। हाय गाइस, मैं अभी एम्बियंस मॉल में हूँ, और जिसका फॉग मशीन था मैंने उसे दे दिया है, और अब मैं जा रहा हूँ वापस। तो एक बार आपको इस मॉल का सीन दिखाता हूँ, कतई टॉप सीन है। तो आज के लिए बस इतना ही। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। सो प्लीज़ इसे लाइक से कमेंट कीजिए, और प्लीज़ मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए, और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।